तो देखो बच्चों, ये हमारी क्रेन। अरे देखो बच्चों, हमारे ट्रक के व्हील कहाँ गुम हो गए हैं। तो देखो बच्चों, हमारे ट्रक के तो व्हील ही नहीं है। तो चलो बच्चों, ट्रक के व्हील ढूंढने के लिए चलते हैं। तो देखो बच्चों, ये रहे हमारे ट्रैक्टर ट्रॉली। तो चलो चलो बच्चों, ट्रैक्टर ट्रॉली से व्हील ढूंढने के लिए चलते हैं। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर। तो देखो बच्चों, हमारा ट्रैक्टर तो व्हील ढूंढने के लिए निकल चुका है। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर, जल्दी से जल्दी चलो। अरे रुको ट्रैक्टर के ड्राइवर। तो देखो बच्चों, इस शेर ने तो हमारे कैप्टन अमेरिका पर तो हमला कर दिया है और देखो उनके कार को भी तोड़ दिया है उन्होंने बच्चों। तो चलो चलो इस शेर को भगा देते हैं यहाँ से। तो देखो बच्चों, खरगोश कार को भी तोड़ दिया है। तो चलो चलो बच्चों, इस शेर को भगा देते हैं यहाँ से। तो चलो बच्चों, इस रेबिट कार के हम पहिए लगा देते हैं। तो कहाँ है इसके पहिए? तो ये रहे बच्चों। तो देखो, हम तो रेबिट कार के पहिए लगा रहे हैं। तो देखो, एक पहिया तो लगा दिया है। तो चलो चलो बच्चों, दूसरे पहिए को भी लगा देते हैं। तो वाह बच्चों, देखो देखो, हमने दूसरा पहिया भी लगा दिया है और हमारी खरगोश कार तो तैयार हो चुकी है चलने के लिए। तो चलो कैप्टन अमेरिका, और इस ढोलक मास्टर को भी सीधा कर देते हैं और इस कैप्टन अमेरिका को हम इस गाड़ी के ऊपर बिठा देते हैं। तो वाह बच्चों, हमने तो बिठा दिया है। तो चलो ट्रक ड्राइवर, आगे चलते हैं। तो वाह बच्चों, देखो देखो, हमारा ट्रैक्टर तो आगे जा रहा है। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर, जल्दी से जल्दी चलो। अरे रुको ट्रैक्टर के ड्राइवर। अरे देखो बच्चों, इस डायनासोर ने देखो हमारी थार गाड़ी का क्या हाल किया है। इसके तो बॉडी पार्ट्स और व्हील भी निकाल के पटक दिए हैं। तो चलो डायनासोर को भगा देते हैं यहाँ से और थार गाड़ी के पहिए लगा देते हैं। तो देखो बच्चों, हम तो थार गाड़ी के पहिए लगा रहे हैं। तो चलो चलो बच्चों, जल्दी से जल्दी पहियों को लगा देते हैं। तो एक पहिया तो लगा दिया है बच्चों। तो चलो चलो दूसरे पहिए को भी लगा देते हैं। तो वाह बच्चों, देखो हमने दूसरा पहिया भी लगा दिया है और ये हमारी थार गाड़ी तो कंप्लीट हो चुकी है चलने के लिए। तो चलो चलो बच्चों, इसके हम बॉडी पार्ट्स भी लगा देते हैं। तो ये रही इसकी सीट। तो देखो बच्चों, हमने सीट को भी लगा दिया है। तो वाह बच्चे, देखो हमारी थार गाड़ी तो कंप्लीट है चलने के लिए। वाह, तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर, हम चलते हैं। तो देखो बच्चों, हमारा ट्रैक्टर तो पुल क्रॉस करते हुए जाने वाला है। तो बच्चों, हमें धीरे धीरे पुल को क्रॉस करना पड़ेगा क्योंकि ये पुल बहुत ही लंबा है। तो वाह बच्चे, देखो हमारा ट्रैक्टर तो धीरे धीरे पुल को क्रॉस करते हुए जा रहा है। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर, जल्दी से जल्दी चलो। तो देखो बच्चों, हमारे ट्रैक्टर ने तो धीरे धीरे पुल को क्रॉस कर लिया है। तो वाह बच्चों, देखो ये ट्रैक्टर तो पुल क्रॉस कर चुका है। अरे रुको ट्रैक्टर के ड्राइवर, ये क्या? अरे देखो बच्चों, इस देखो चीता ने तो स्पाइडरमैन की दोनों कारों पर तो हमला कर दिया है और इनकी कारों को भी पलट दिया है। और देखो बच्चों, स्पाइडरमैन तो ऊपर बैठ चुका है। तो चलो चलो बच्चों, इस चीते को यहाँ से भगा देते हैं। तो देखो बच्चों, हमने चीते को तो भगा दिया है। तो चलो स्पाइडरमैन को नीचे बिठा देते हैं और स्पाइडरमैन की कारों के पहिए लगा देते हैं। तो चलो चलो बच्चों, ब्लू कार के पहिए लगाने वाले हैं हम तो देखो बच्चों, हम तो स्पाइडरमैन की ब्लू कार के पहिए लगा रहे हैं। तो देखो बच्चों, एक पहिया तो हमने धीरे से लगा दिया है। तो चलो चलो बच्चों, दूसरे पहिए को भी लगा देते हैं। तो वाह बच्चों, देखो हमने स्पाइडरमैन की दूसरी कार का पहिया लगा दिया है और ये ब्लू वाली कार तो बहुत ही जल्दी तैयार हो चुकी है। तो चलो बच्चों, अभी पिंक कलर की कार के पहिए लगाने वाले हैं। तो देखो बच्चों, हम तो पिंक कलर की कार के पहिए लगा रहे हैं। तो देखो बच्चों, ये रहे पहिए। तो चलो चलो बच्चों, जल्दी से जल्दी पहिए लगा देते हैं। तो वाह बच्चों, देखो एक पहिया तो बैठ चुका है। तो चलो चलो बच्चों, दूसरे पहिए को भी बिठा देते हैं। तो वाह बच्चों, देखो हमने दूसरे पहिए को भी बिठा दिया है और ये हमारी कार तो तैयार हो चुकी है। तो चलो चलो बच्चों, जल्दी से जल्दी। अरे देखो बच्चों, ये तो हमारे ट्रक का व्हील है। तो चलो इसे ट्रॉली में लोडिंग कर देते हैं और चलो बच्चों, इन दोनों कारों को साइड में खड़ा कर देते हैं और स्पाइडरमैन के उनके ऊपर बिठा देते हैं। वाह, तो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर, हमें ट्रक के व्हील ढूंढने के लिए आगे जाना है। तो चलो चलो, देखो बच्चों, ट्रक तो आगे जा रहा है ट्रक के व्हील ढूंढने के लिए ट्रैक्टर। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर, जल्दी से जल्दी चलो। अरे रुको ट्रैक्टर के ड्राइवर, ये क्या? अरे देखो बच्चों, इस हाथी ने तो थेनोस भाई के ट्रक को ही पलट दिया है। अरे देखो बच्चों, ये तो हमारा ट्रक का व्हील है। तो चलो चलो, इसे ट्रॉली में लोडिंग कर देते हैं और चलो इस हाथी को यहाँ से भगा देते हैं और थेनोस भाई के ट्रक को सीधा कर देते हैं और थेनोस भाई के इस ट्रेन के डिब्बों को ट्रक में लोडिंग कर देते हैं। तो देखो बच्चों, थेनोस भाई के ट्रेन के डिब्बे तो हमने ट्रक में लोडिंग कर दिए हैं। तो चलो थेनोस भाई, तुम भी अपने ट्रक के ऊपर बैठ जाओ। तो देखो बच्चों, थेनोस भाई तो बैठ चुके अपने ट्रक के ऊपर। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर, हमें आगे जाना है। तो देखो बच्चों, ट्रैक्टर तो निकल चुका है। तो चलो चलो जल्दी से जल्दी। तो वाह बच्चों, देखो हमारा ट्रैक्टर तो आगे जा रहा है। अरे रुको ट्रैक्टर के ड्राइवर, ये क्या बच्चों? तो देखो, इस पानी वाले टैंकर ने बाइक सवार को एक्सीडेंट कर दिया है और ये ट्रक तो गिर चुका है बाइक सवार। तो चलो इस ट्रक को पीछे ले लेते हैं और देखो बच्चों, इस बाइक सवार को सीधा कर देते हैं। तो देखो बच्चों, ये बाइक तो पूरी तरीके से ठीक है। तो चलो चलो ट्रैक्टर की ड्राइवर, हमें नदी क्रॉस करते हुए जाना पड़ेगा। तो चलो चलो जल्दी से जल्दी। अरे अरे रुको ट्रक ड्राइवर, ये क्या बच्चों? तो देखो, ये तो मोस्टर कार है। तो देखो बच्चों, आयरन मैन की मोस्टर कार तो पलट गई है। तो चलो इसे सीधा कर देते हैं। तो वाह बच्चों, देखो ये मोस्टर कार तो सीधी हो चुकी है। तो चलो चलो इसे पानी को क्रॉस करवा देते हैं। तो वाह बच्चों, देखो ये रेड वाली मोस्टर कार तो नदी को क्रॉस करते हुए निकल चुकी है। वाह, तो चलो चलो बच्चों, अब ब्लू वाली मोस्टर कार नदी को क्रॉस करने वाली है। तो चलो आयरन मैन को हम ट्रॉली में बिठा देते हैं और ब्लू वाली
मोस्टर कार तो नदी को क्रॉस करते हुए जा रही है। तो वाह बच्चों देखो, ब्लू वाली मोस्टर कार ने तो नदी को क्रॉस कर लिया है। वाह, तो देखो बच्चों हम मिनी ट्रैक्टर ट्रॉली नदी को क्रॉस करने वाले हैं। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर। तो देखो बच्चों ट्रैक्टर ट्रॉली तो आराम से नदी को क्रॉस करते हुए जा रहे हैं। तो देखो बच्चों ट्रैक्टर ट्रॉली ने तो नदी क्रॉस कर ली है। तो चलो चलो, अरे रुको ट्रैक्टर के ड्राइवर। तो देखो बच्चों इस गेंडे ने हल्क भाई के सारे ट्रैक्टरों को तोड़ दिया है और इनके बॉडी पार्ट्स भी निकाल के पटक दिए हैं। तो चलो चलो बच्चों हल्क भाई के ट्रैक्टर के बॉडी पार्ट्स फिक्स कर देते हैं। तो देखो बच्चों इसकी छतरी कहाँ है? तो ये रही बच्चों इसकी छतरी। तो चलो चलो इसकी छतरी को लगा देते हैं। तो देखो बच्चों इसकी छतरी को तो लगा दिया है। तो चलो चलो बच्चों अब ये रहा एक और ट्रैक्टर। तो चलो चलो इसकी छतरी भी नहीं है। तो चलो इसकी छतरी भी ढूंढ के लगा देते हैं। तो कहाँ है बच्चों इसकी छतरी? अरे देखो बच्चों ये रही इसकी छतरी। तो चलो चलो बच्चों इसकी ऊपर वाली छतरी को लगा देते हैं ट्रैक्टर की। तो देखो बच्चों ऊपर की छतरी भी लग चुकी ट्रैक्टर की और दोनों ट्रैक्टर तो तैयार है। अरे देखो बच्चों ये येलो ट्रैक्टर की छतरी को भी लगाना है। तो चलो चलो इसे भी लगा देते हैं। तो देखो बच्चों हम तो येलो कलर के ट्रैक्टर की छतरी भी लगा दी है और हमारा येलो कलर का ट्रैक्टर भी कंप्लीट हो चुका है। तो हल्क भाई के तीनों ट्रैक्टर हमने कंप्लीट कर दिए हैं। तो चलो हल्क भाई के स्कूटर को भी सीधा कर देते हैं। वाह, तो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर हमें जल्दी से जल्दी ट्रक के व्हील लेके चलना है। तो देखो बच्चों हमारा ट्रैक्टर तो ट्रक के व्हील लेके जा रहा है। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर जल्दी से जल्दी चलो। तो देखो बच्चों हमारा ट्रैक्टर तो पहुंच चुका है। तो चलो बच्चों अब जल्दी से जल्दी हम इस ट्रक के पहिए लगा देते हैं। वाह बच्चों, तो देखो हम तो ट्रक के पहिए लगा रहे हैं। तो देखो बच्चों ये रहे ट्रक के पहिए। तो ट्रक के पहिए हम तो ढूंढ के ले आए बच्चों। तो एक पहिया तो हमने लगा दिए हैं। तो चलो दूसरे पहिए को भी लगा देते हैं। तो वाह बच्चों देखो हमने ट्रक के तो दोनों पहिए लगा दिए हैं और हमारा ट्रक तो तैयार है चलने के लिए। तो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर हमें जल्दी से जल्दी हाथी और गेंडे को लेके आना है। तो चलो चलो। तो देखो बच्चों ये रहा चीता। तो चलो चीते को ट्रॉली में लोडिंग कर देते हैं। तो देखो बच्चों चीते को तो ट्रॉली में लोडिंग कर लिया है। तो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर। तो देखो बच्चों ये रहा हाथी। तो चलो हाथी को भी ट्रॉली में लोडिंग कर दिया है। तो चलो चलो ट्रैक्टर के ड्राइवर। वाह बच्चों हम तो पहुंच चुके हैं। तो चलो हाथी को तो ट्रॉली से नीचे उतार लिया है और देखो बच्चों ये चीते को भी ट्रॉली से नीचे उतार लिया है। तो चलो जेसीबी की ड्राइवर इस पत्थर को हमें एचएमटी ट्रैक्टर में लोडिंग करना है। तो देखो बच्चों हमारी जेसीबी तो सारे पत्थर ट्रॉली में लोडिंग कर रही है। तो देखो बच्चों एक एक करके हमने सारे पत्थर आराम से ट्रॉली में लोडिंग कर रहे हैं। तो देखो बच्चों धीरे धीरे हमने सारे पत्थर तो आराम से ट्रॉली में लोडिंग कर दिए जेसीबी से। तो देखो बच्चों हमारे पत्थर तो लोडिंग हो चुके हैं। तो चलो एचएमटी ट्रैक्टर के ड्राइवर सारे पत्थर लेके चलते हैं। वो बच्चों तो चलो सारे पत्थर ट्रॉली से नीचे उतार लेते हैं। तो देखो बच्चों हमने सारे पत्थर ट्रॉली से नीचे उतार लिए हैं और सारे पत्थर तो ट्रॉली से नीचे आ चुके हैं। तो चलो जिससे भी ड्राइवर